Hello dear children, how are you? I hope you are fit and fine. Okay, today your subject is English pre-primer. English pre-primer. Okay, open the book, page number 22. रीड लाउडली एंड लर्न द साउंड. आपको तेज़ पढ़ना है और इसके साउंड को लर्न करना है, मीन्स याद करना है. ही इज़ मिन. मिन इज़ वेरी थिन. ही हैज़ अ पिन. पिन फॉल्स इनटू बिन. इसमें किसका यूज़ हुआ है? इनका. किसका यूज़ हुआ है? आई एन. इनका. बच्चों जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस क्लास में आई एन का यूज़, आई टी का यूज़, आई जी का यूज़ पढ़ाया है ना, इसी तरह यहाँ पर किसका यूज़ हुआ है? आई एन. इनका. Tim has a wig. He wears a wig that looks quite big. He is sitting on a twig. इसमें किसका यूज़ हुआ है? आई जी का. ओके, आई जी का यूज़ हुआ है. Minnie takes a sheep with her lips. She has a toy sheep and wears a bib. इसमें किसका यूज़ हुआ है? आई पी का. ओके, आई पी का यूज़ हुआ है. अब नेक्स्ट वर्कशीट. दिस इज योर क्लास वर्क. ओके, क्वेश्चन नंबर 1. राइट 3 लेटर वर्ड्स ऑफ ईच फैमिली. आई जी से बनने वाले 3 लेटर वर्ड्स आपको इस सर्कल में कंप्लीट करना है. जस्ट लाइक आई जी से बनने वाले शब्द वी विल राइट हियर एफ आई जी फिग, डी आई जी डिग, बी आई जी बिग, डब्ल्यू आई जी विग. ओके, इसी तरह आपको आई एन से बनने वाले शब्द 3 लेटर वर्ड्स आपको लिखना है, इसको कंप्लीट करना है. एंड नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू होमवर्क. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2. लुक एट द पिक्चर एंड कंप्लीट द वर्ड्स. आपको इस पिक्चर को देखना है, उसके वर्ड्स को कंप्लीट करना है. ओके, जैसे कि व्हाट इज दिस बच्चों? निब. निब, एन आई बी, निब. एफ आई जी फिग, के आई टी ई काइट. फिश, zip, lid, twig, ship, ring, ring. Okay, this is your homework and click the pic and send it to my WhatsApp number. Okay, bye bye. We will meet in next class. Thank you.